हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो गाइस, आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर मैं आ गया हूँ, जो कि एक सिरप है। हनी मिस्ट सिरप का नाम है। ये एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसका उपयोग हम जानेंगे कि हनी मिस्ट सिरप का उपयोग क्या है। तो गाइस, ये एक आयुर्वेदिक दवा है, जो कि आप देख सकते हैं 100 ml की पैकिंग में ये सिरप आता है। और इसका प्राइस भी देख सकते हैं आप, 100 रुपये इसका प्राइस रहता है। और ये अपने आयुर्वेदिक तरीके से तैयार की जाती है। इसमें सारा ही आयुर्वेदिक गुण इसमें मिले हुए हैं। तो देखिए गाइस, इसका उपयोग, हनी मिस्ट का उपयोग, यह एक आयुर्वेदिक दवा है जो खांसी और सर्दी के इलाज के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग हम खांसी, सर्दी, गले में खराश और अपने सीने में जकड़न होना, इसके इलाज से संबंधित सूखी खांसी, कफ वाली खांसी, छाती में बलगम जम जाना, इसके लिए इसका उपयोग किया जाता है। हनी मिस्ट सिरप का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना आवश्यक है। तो देख सकते हैं हम, ये कफ फार्मूला हनी मिस्ट सिरप इसका नाम है। तो ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में उपलब्ध हो जाएगी। तो हनी मिस्ट एक प्रकार का शहद आधारित सिरप है, जो खांसी और सर्दी के लक्षणों को कम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। गले की खराश, आम सर्दी, खांसी के लिए ये एक बढ़िया सिरप है। तो ये अपनी तुलसी, हनी और अन्य प्रकार के इसमें आयुर्वेदिक गुण शामिल किए गए हैं। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे हमें भी थोड़ा बढ़ावा मिले और हम आपके लिए ऐसी और वीडियो बना सकें। तो इसे यहाँ देख सकते हैं, बच्चे और अडल्ट भी इसे ले सकते हैं। इसे 3 से 4 टाइम दिन में लेना होता है, 5 ml। अडल्ट के लिए 3 से 4 टाइम दिन में 10 ml लेना होता है। तो इसे बच्चे और अडल्ट भी इसे ले सकते हैं। बच्चों के लिए थोड़ी इसकी मात्रा कम रखी गई है। दिन में 3-4 टाइम, सुबह, दिन में, शाम, 3 टाइम भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अडल्ट इसका 3-4 टाइम यूज़ कर सकते हैं, पर अडल्ट के लिए 10 ml और चिल्ड्रन के लिए 5 ml इसकी मात्रा रखी गई है। देख सकते हैं आप, ये हनी से तैयार किया जाता है और अन्य आयुर्वेदिक गुण भी इसमें शामिल किए गए हैं। तो ये स्मार्ट कंपनी का सिरप है। देख सकते हैं हम, इसकी एक्सपायरी भी है। इसको 2024 में तैयार किया गया है और इसकी एक्सपायरी 2027 में ख़त्म होगी। देख सकते हैं, अगर आपको ऐसी खांसी लग रही है तो आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।